तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस कैसे हैं आप सभी? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस देख सकते हो आज हमारे सामने होंडा की ये बाइक है CBR 650F, जिसकी हम करने वाले हैं प्योर साउंड की टेस्टिंग। और देख सकते हो गाइस, इससे प्योर साउंड की टेस्टिंग करने से पहले इसमें जो सिस्टम लगा हुआ, फुल सिस्टम लगा हुआ है एरो का, एरो GP इसका नाम है। और फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ है। भाई कदर साउंड होने वाली है इस वीडियो में, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो गाइस वीडियो में बने रहें। तो गाइस सबसे पहले मैं इसका साउंड नोट सुना दूँ आपको, साउंड कैसा है इसका। तो गाइस साउंड चेक करो इसका, कोई भी डीबी कलर वगैरह नहीं लगा है इसमें, एकदम फ्री फ्लो आएगी साउंड, फुल सिस्टम। वो क्या गजब की साउंड है। और चला के हम दिखाते हैं इसकी साउंड वगैरह कैसी आ रही है निकल के। ओ भाई इनलाइन 4 में भाई ज़बरदस्त साउंड निकलती है, मानना पड़ेगा। बैक फायर भी मार रही है भाई साहब, गजब की साउंड निकली, गजब की। थोड़ा सा खींचते हैं यहाँ से। ओ भाई गजब की साउंड। और खींचते हैं इसको। भाई साहब सेकंड गियर में 130, ये एकदम खतरनाक साउंड लेगा है। इससे ज़्यादा नहीं भगा सकते भाई, बहुत पावर है गाइस, बहुत पावर है इसके अंदर। ज़्यादा भगाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, मुझे ही दिक्कत हो जाएगी, गाड़ी को भी दिक्कत हो जाएगी। ब्रेकिंग भी ज़बरदस्त आ रही है गाइस, इसकी ब्रेकिंग बहुत ज़बरदस्त है। इसका थ्रॉटल थोड़ा सा और खींच के देखते हैं, क्या गजब साउंड निकलती है इसकी। ओ भाई गजब, बहुत गजब साउंड निकल रही भाई साहब, मज़ा आ गया एकदम। ओ भाई तो चलते हैं गाइस वापस, भाई हमारा वेट कर रहे होंगे। ये एकदम खतरनाक साउंड निकालेगा भाई, खतरनाक।
गाइस वीडियो को करता हूँ मैं यहीं पर एंड। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट एंड शेयर। मैं मिलता हूँ ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक इस चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।